छींक सबको आती है। अगर ये सामान्य है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये बार बार आती है तो परेशानी का कारण भी बन जाती है। छींक आने से आप बहुत ही चिड़चिड़ापन, बहुत ही इरिटेशन महसूस करते हैं और साथ ही साथ आपको अपने सिर में बहुत भयंकर दर्द भी होता है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि स्नीजिंग यानी छींकों का इलाज क्या है और आयुर्वेद नुस्खे के अनुसार आप छींकों से किस तरह राहत दे सकते हैं। काफ़ी वीडियो मैंने इस पर बनाई है ज़ुकाम खांसी पे, लेकिन लोगों की जो एक राय है कि हमें छींकें जो है ना वो बंद नहीं होती है। कमेंट सेक्शन में उनके कमेंट्स आते हैं और ये वीडियो उन्हीं के लिए है। अगर ये वीडियो आपके मतलब की भी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देर किस बात की वीडियो शुरू करते हैं। जब कोई भारी कण यानी दूषित हवा, धूल, मिट्टी आपके नाक में घुस जाता है तो ये जो कण है ना आपके नाक में घुस के एक तरह से बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन कर देता है और ये जो कण है आपके गले और मुंह के द्वारा छींकने से बाहर निकलता है। दूषित जो कण है ये बाहर निकलता है, बहुत तेज़ रफ्तार से बाहर निकलता है। एक संकेत ये भी है कि अगर आपको छींकें आ रही हैं तो यानी आपको ये इम्यूनिटी वीक होने का संकेत है। अगर आपके अंदर इतना इम्यूनिटी वीक है कि आपको बहुत जल्दी चीज़ें जो है वो कैच कर लेती हैं, इन्फेक्शन खासकर कैच कर लेते हैं, जैसे कि धूल, मिट्टी, पोल्यूशन, दूषित हवा और कोई भी ऐसी परफ्यूम की स्मेल, बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल जो आपको इरिटेट करती है और आपको एक तरह से ना जब ये कण आपके नाक में घुसते हैं दूषित हवा के थ्रू, धूल मिट्टी के थ्रू, तो ये एक तरह से गुदगुदी उत्पन्न करते हैं और जब गुदगुदी उत्पन्न करते हैं हमें इस जगह पे बहुत ज़्यादा गुदगुदी महसूस होती है और ऐसा होने से क्या होता है कि ये हमारे मस्तक को एक संकेत देती है और जिसके चलते हम ज़ोर से छींक मारते हैं और जब ज़ोर से छींक मारते हैं तो ये जो कण है हमारे मुंह और हमारे गले से एक तरह से बाहर निकलता है बहुत ही तेज़ रफ्तार के साथ। अब इस बात करते हैं रीज़न, स्नीजिंग का रीज़न क्या है, इन छींकों का रीज़न क्या है। पहला तो यही है कि डस्ट, पोल्यूशन और बहुत ज़्यादा लोग जो पोल्यूटेड एनवायरनमेंट में रहते हैं उनको तो ये प्रॉब्लम होती ही होती है। दूसरा कोल्ड और कफ भी इसका मेन रीज़न है और तीसरा क्या होता है कि जो हमारी नाक की झिल्ली है वो जब बहुत ज़रा से उत्तेजित होती है तो छींकें आना शुरू हो जाता है। तो ये इसका एक मेन रीज़न है छींकें आने का, या गर्म सर्द हो जाना, बहुत हाई परफ्यूम की स्मेल जो है हम ले लेते हैं, हमें कई स्मेल जो बेयर नहीं कर पाते हमारी नाक, तो उसके चलते भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। अब हम बात करेंगे कि इसके सिम्टम्स क्या हैं। अगर मैं बात करूँ सिम्टम्स की तो सबसे पहले तो यही है कि आपकी जो आइज़ है वो रेडी हो जाती हैं, लाल रंग की हो जाती है छींके मार मार के। और दूसरा वाटरी आइज़ हो जाती है, पानी आना शुरू होता है आँखों से, नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है, नाक में इतनी खुजली होती है, आँखों में इतनी खुजली होती है कि सिर दर्द होता है, सिर में भारीपन रहता है, एक अजीब सा चिड़चिड़ापन रहता है, नाक जो है गले में भी कई बार आ जाती है और छींकें जब शुरू होती है तो समझ में नहीं आता कि हमें यहाँ पे एक तरह से बहुत ही ज़्यादा ना इरकत सी होती है, जिस तरह मैंने बताया कि झिल्ली जो उत्तेजित होती है और एक तरह से भारीपन सिर में बहुत ज़्यादा लगता है। उसके बाद अगर हम बात करें कि सूंघने की जो शक्ति है हमारी वो कम हो जाती है, हमें एक तरह से स्मेल नहीं हो पाता, हम उसको स्मेल नहीं कर पाते हैं, इतनी हमारी जो सूंघने की शक्ति है बिल्कुल कम हो जाती है। तो ये सिम्टम्स जो है स्नीजिंग के यानी छींकों के हैं। तो इस चीज़ का आपको बेहद ध्यान रखना कि अगर आपको भी ऐसे सिम्टम्स है तो उस छींकों के जो सिम्टम्स है ये छींकें ही हैं और अगर ये लगातार चल रही है ना तो आपके लिए नुकसान हो सकता है। तो डॉक्टर से इसके बाद ज़रूर दिखाएं, क्योंकि ये जो है नॉर्मल छींकें हैं, कई बार एक दो बार आती है तो चल जाता है, लेकिन ये लगातार छींकों का सिलसिला कभी भी जारी नहीं रहना चाहिए। इससे निजात पाने के लिए बहुत सरल उपाय हमारे आयुर्वेद में दिए हुए हैं और आज वो रेमेडी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ और उस रेमेडी को अच्छे से देखिएगा, नुस्खा है। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, जो मैं रेमेडी आपको बता रही हूँ ज़रूरी नहीं कि वो सारी रेमेडी आपको सूट करे, क्योंकि हर किसी की बॉडी अलग अलग होती है दोस्तों। जैसे कि मैंने पहले बताया है, किसी की बॉडी में कफ जो है बहुत बड़ा होता है, किसी की बॉडी में पित्त बड़ा होता है, किसी की बॉडी में वायु ज़्यादा बड़ा होता है, तो रेमेडी भी उसी हिसाब से आपको सूट करती है और उस हिसाब से आपको एक तरह से रिलीफ देती है। तो इस चीज़ को आप समझने की कोशिश करें और इस चीज़ को आप समझें तो बहुत सही रहेगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि अगर आपको भी छींकें आती हैं और आपको भी यही सारे सिम्टम्स नज़र आते हैं तो बिल्कुल मैं आपसे ज़रूर डिस्कस करूँगी इसके बारे में। और अब हम जानते हैं कि घरेलू नुस्खे यानी होम रेमेडी, आयुर्वेद रेमेडी क्या है। तो जल्दी से कॉपी पेन उठा लीजिए और नोट कर लीजिए।
पहला नुस्खा तो यही है कि 1 चम्मच आपको अदरक का रस लेना है और साथ में आधा चम्मच आपको गुड़ लेना है। 2 बार आपको दिन में लेना है। ऐसा करने से आप देखेंगे कि जो आपकी छींकें हैं ना वो बंद हो गई। दूसरे नुस्खे की अगर हम बात करेंगे तो आपको क्या करना है कि आपको 1 गिलास गुनगुना पानी लेना है। इतना गुनगुना पानी होना चाहिए कि आप उसमें उंगली डालें तो आपको पता लग जाए कि मेरी उंगली उसमें आर पार हो रही है। तो गुनगुना पानी आपको लेना है और उसमें आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाना है और इसको ड्रिंक करना है। ये भी बहुत अच्छा है आपके लिए। ये आपके सिर दर्द, सिर का भारीपन जो है बहुत अच्छी तरह से रिलीव करेगा और आपको छींकों से निजात पाएगा। अगर आप गर्म पानी दालचीनी नहीं ले सकते हैं तो आप इसकी चाय भी बना सकते हैं। यानी आप वो नॉर्मल चाय बना रहे हैं, जैसे कि ब्लैक टी भी बनाते हैं कई लोग, और कई लोग नॉर्मल दूध वाली चाय भी बना रहे हैं, तो उसमें भी आप दालचीनी का टुकड़ा डाल सकते हैं और उसमें अदरक भी डाल सकते हैं। तो ये भी आपको इस चीज़ से रिलीफ पहुँचाएगा। तीसरा हम बात करेंगे हींग। हींग को सूंघने से भी हमारी जो छींकें हैं वो रुक जाती है। हमारी झिल्ली को एक संकेत मिलता है और उसको रिलीफ मिलता है और वो झिल्ली जो है वो तेज होना बंद हो जाती है। उसके बाद हम बात करते हैं कि आप 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन को बॉईल कीजिए। जब आप बॉईल करेंगे और वो थोड़ा सा ल्यूकवार्म हो जाए तो उसको छानिए और उसको पीजिए। ये भी बहुत सिंपल और सरल नुस्खा है। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो सरसों का तेल है, अगर आपने मेरी नाक में ऑयल डालने वाली वीडियो देखी होगी तो उसमें भी मैंने डिस्कशन कर रखा है कि जो सरसों का तेल है वो आपको छींकों से बहुत निजात दिलाती है, साइनस में बहुत रिलीफ देती है। तो अगर जिन्हें भी छींकें लगातार चल रही हैं तो सरसों की 2 बूंदें आप दोनों नाक में डालिए और उसको ऐसे सांस के थ्रू खींचिए अंदर। ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपकी झिल्ली तक जब वो ऑयल जाएगा और आपको छींकें आने बिल्कुल बंद हो जाएंगे। आप देखेंगे कि जो छींकें हैं बिल्कुल रुक गई हैं और आपको काफ़ी हद तक रिलीफ मिल गया है। तो ये भी एक इसका बहुत कारगर नुस्खा है। और जिन्हें लगातार स्नीजिंग हो रही है, बहुत लगातार छींकें आ रही हैं, तो उनके लिए तो एक ही रामबाण इलाज है कि वो लेमन हनी वाटर पी सकते हैं। तो विटामिन सी उनको मिलेगा, तो जो सिम्टम्स होते हैं कोल्ड कफ के, विटामिन सी से उनको काफ़ी राहत मिलेगी। तो ये थे घरेलू नुस्खे। अब हम बात करते हैं कि हमें क्या खाना चाहिए। खाने पीने में अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले तो यही है कि आपको हमेशा गर्म पानी ही पीना है अगर आपको छींकें आ रही है लगातार। ये जो रेमेडी ये एक तरह से साइनस वाले लोगों के लिए भी है। ये मेरी साइनस की वीडियो मैंने बोल रखा है। और अगर आपको भी छींकें लगातार आ रही है, पहला कि आप अपने पानी की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। दूसरा, आप हॉट वाटर पीजिए। हॉट वाटर सिप बाय सिप पीजिए। ऐसा पीने से आप नोटिस करेंगे आपका सिर का भारीपन दूर हो रहा है, सिर दर्द दूर हो रहा है और दूसरा साथ ही साथ आप बहुत रिलीफ महसूस कर रहे हैं, छींकें जो है बिल्कुल बंद हो गई है। तीसरा हम बात करेंगे सीजनल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाइए। हाई फाइबर आप खाएंगे तो आपको बहुत आराम मिलेगा। जितने आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, लेकिन फ्रिज का नहीं, नॉर्मल, ये चीज़ का ध्यान रखें। अब हम बात करते हैं कि जिन्हें ये रेगुलर छींकों की बीमारी रहती है, जिनको बहुत जल्दी दस्त और इन सबसे बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, तो उनके लिए अपनी लाइफस्टाइल कैसी होनी चाहिए। ये बहुत सुनने में साधारण है दोस्तों, लेकिन बिलीव मी, अगर जिसने अपनी लाइफस्टाइल चेंज कर ली ना तो उनको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको करना क्या है कि जब भी आपने खाना खाने बैठना है उससे पहले और उसके बाद भी अपने हाथों को अच्छे से वॉश करना है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये इसमें कण, डस्ट, मिट्टी, जितना भी हमारे हाथ पे चिपके होते हैं बैक्टीरिया, वो सब हैंड वॉश करने से रिमूव हो जाते हैं और उसके बाद जब हम कोई चीज़ इनटेक करते हैं तो हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। दूसरा, अगर हम बात करें आपको, जैसे कि मैंने पहले बताया कि लाइफस्टाइल चेंज करना बेहद ज़रूरी है, तो आपको रोज़ आधा घंटा प्राणायाम्स करने हैं। अर्ली मॉर्निंग भी उठ सकते हैं आप प्राणायाम करने के लिए। प्राणायाम में आप अनुलोम विलोम कर सकते हैं, कपालभाति कर सकते हैं और ये बहुत ही सिंपल है, बहुत इजी है। आप कहेंगे तो मैं ज़रूर इस पर वीडियो बनाऊंगी। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अगर आपको इस पर वीडियो चाहिए तो। अनुलोम विलोम करने हैं और इससे आप देखेंगे जो आपकी नाक की झिल्ली है वो काफ़ी हद तक रिलीफ हो जाएगी और आपको धीरे धीरे छींकों की जो प्रॉब्लम है ना ये कम हो जाएगी, बिल्कुल बंद ही हो जाएगी। और की मात्रा आधा घंटा आपको रखनी है कि आपको आधा घंटा ये काम करना ही करना है। अब हम बात करेंगे कि आपको परहेज़ किस चीज़ का करना। ओ माय गॉड, परहेज़, ये तो हम कर ही नहीं सकते। अगर जिसने परहेज़ कर लिया है भाई वो तो वैसे ही ठीक है, तो हम जैसे लोगों की क्या ज़रूरत है, डॉक्टर्स की क्या ज़रूरत है, राइट। तो परहेज़ तो भाई बनता है। तो आपको पहला परहेज़ क्या करना है कि आपको ठंडी चीज़ें कोई नहीं खानी फ्रिज की।
मोस्टली लोग क्या करते हैं ना कि फ्रिज की ठंडी चीज़ें ले लेते हैं, ठंडे फ्रूट्स खा लिए, ठंडे वेजिटेबल्स का ले ली, ठंडी चीज़ें उसमें से निकाली, जूस पिए तो वो भी ठंडा पी लिया। तो ये काम आपको नहीं करना है। दूसरा, आपको पास्ता नहीं खाना, मूंगफली नहीं खानी, चीज़ नहीं खाना, और साथ साथ आपको कोई बासी खाना नहीं खाना है, ठंडी चीज़ नहीं खानी है। गर्म सर्द का आपको ध्यान रखना है, यानी ठंडे के बाद गर्म नहीं पीना, गर्म के ऊपर ठंडा नहीं पीना। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है और ये मेन चीज़ है। जंक फूड आपको अवॉइड करना है। जितने भी मैंने जैसे पहले बताया, चीज़, पिज़्ज़ा, बर्गर, ये आपको अवॉइड करने हैं, ये आपको नहीं खाना है। जितना हाई इंटेक आप मैदा लेंगे, आपको छींकों की प्रॉब्लम उतनी ही बढ़ती जाएगी, डेवलप होती जाएगी, ये कम होने के बजाय बढ़ती जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करेंगे कि आपको सैनिटाइज़र यूज़ करना अवॉइड करना है, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना, ये नॉर्मल, अगर आपको नॉर्मल हैंड वॉश करना है, मैं आपको वीडियो के एंड में बताती हूँ कि आप किस तरह कर सकते हैं। तो आपको सैनिटाइज़र जो है वो यूज़ करना बंद करना है, स्ट्रॉन्ग स्मेल से दूर रहना है, परफ्यूम्स नहीं लगानी है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अब हम मेन जो बात मैं करने वाली हूँ वो है गर्म सर्द का। जैसे मैं बताया था, कई लोग क्या करते हैं, बाहर से आते हैं गर्मी में और आते ही क्या करते हैं, या तो ठंडा पानी पी लेते हैं या तो AC या पंखे के अंदर बैठ जाते हैं। पंखा भी नॉर्मल हवा जो आपको दे रहे हैं दोस्तों, वो भी आपके लिए ठंडा है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको उसकी हवा से भी बचाव करना है। ये जो गर्म सर्द जब आप हो जाते हैं तो आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। तो बस ये कुछ रेमेडीज़ है। अब हम बात करते हैं कि जो मैं बता रही थी कि सैनिटाइज़र जो है आपको वो यूज़ नहीं करना है, क्योंकि सैनिटाइज़र में काफ़ी तरह के स्ट्रॉन्ग, नाम भूल गई मैंने, स्किप कर गया, सॉरी। आपको याद आएगा तो कमेंट सेक्शन में दे देना यार, जिसके रब करने से एकदम वो उड़ जाता है, मेरे तो माइंड से स्किप हो गया। तो वो चीज़ होती है, उसके कारण क्या होता है कि वो इतनी स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है उसकी, तो वो एकदम जब हम इनटेक करते हैं ना, हैंड वॉश करते हैं, हैंड सैनिटाइज़ करते हैं, तो हमारे नाक जो है उसको पकड़ लेता है, जो एकदम खींच लेती है हमारी सांस। तो उस चीज़ से बचाव करना है। आप घर पे सैनिटाइज़र बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? थोड़ा सा एलोवेरा जेल लीजिए, उसमें नीम के पत्तों का पानी डालिए थोड़ा सा, और उबला हुआ और फिटकरी, नीम के पत्तों को और फिटकरी को पानी में उबाल लीजिए एक, और उसके बाद छान के इस पानी के अंदर एलोवेरा जेल मिक्स कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपका ये नेचुरल आयुर्वेदिक सैनिटाइज़र बन गया है। तो बहुत बहुत इजी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि छींकों का मेन इलाज क्या है, मेन कारण क्या है, और आप इससे कैसे बचाव कर सकते हैं घरेलू नुस्खों के साथ। मिलती हूँ आपको नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए फिर से वही लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल हीलिंग थ्रू वीडियो।